हेलो गाइस, तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं 1700 के अंदर एक बेस्ट मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड। तो 1700 के अंदर कौन कौन सा आपको कीबोर्ड देखने को मिलने वाला है, तो आपको मैं ये बताने वाला हूँ जो मैं भी यूज़ करता हूँ इसको। कॉस्मिक वाइट की तरफ से आने वाला CBG-K12 नियॉन का रेनबो मैकेनिकल कीबोर्ड, जो आपको ब्लू स्विचेस के साथ देखने को मिलता है। इसके अंदर आपको चेरी MX ब्लू स्विचेस तो नहीं है, बट अच्छी कंपनी के आपको इसमें आपको स्विचेस देखने को मिलते हैं, तो आप ये बाई कर सकते हैं। इसका प्राइस भी आप देख सकते हो, 1700 रुपये इसका प्राइस है। अभी ये मैंने 2000 से ऊपर ही बाई किया था, 2035 रुपये का कुछ बाई किया था। तो अभी इसका प्राइस आपको 300 रुपये आपको इसका प्राइस अभी ड्रॉप है, तो आप इसे बाई कर सकते हो। बहुत अच्छा कीबोर्ड है, आप देख सकते हो। इसके अंदर आपको 104 इसके अंदर फुल ये कीबोर्ड है, 104 इसमें आपको की देखने को मिलती है, नंबर पैड भी और सब की है इसके अंदर। और इसके अंदर आपको आप हर एक की को 50 मिलियन प्लस बार दबा सकते हो, तो काफ़ी अच्छी लाइफ है इसकी। इसके अंदर आपको बहुत अच्छे स्विचेस देखने को मिलते हैं, और इसके अंदर आपको एक एल्यूमिनियम, ये देख सकते हैं आप, एल्यूमिनियम का इसके अंदर फ्रेम है, बॉडी इसकी एल्यूमिनियम की है, और पीछे इसके प्लास्टिक की बॉडी है। और इसके अंदर आपको 10 बैक लाइट इफेक्ट देखने को मिलता है, जो इसके अंदर RGB है वो आपको 10 इफेक्ट है, जिसके अंदर ऊपर रेड है, और उसके बाद ये अलग अलग कलर के इसके अंदर ऐसे ही आप इसे चेंज नहीं कर सकते, ये आपको ऐसे ही देखने को मिलेगी, आप इसे कस्टमाइज नहीं कर सकते हैं। इसके अंदर आपको 3 लेवल का ब्राइटनेस आप इन जो की है, इनके अंदर जो लाइट है इसको आप 3 लेवल तक आप इसको चेंज कर सकते हो, और इसको आप 3 लेवल तक आप इसकी जो बैक लाइट है इसकी स्पीड है उसको भी आप 3 बार चेंज कर सकते हो। मतलब आपको जितनी स्पीड चाहिए आप अपनी मर्जी से उस स्पीड को यहाँ से आप कस्टमाइज कर सकते हो। अगर आप ये फुल साइज़ कीबोर्ड नहीं लेना चाहते, आप छोटे बड़ा कीबोर्ड लेना चाहते हो, तो आप देख सकते हो कॉस्मिक वाइट के CBG-K16, ये भी आप ये फुल साइज़ कीबोर्ड नहीं है, ये आप देख सकते हो। इसकी जो बैक लाइट है इसको आप हर की बैक लाइट को आप चेंज कर सकते हो, आप अपनी मर्जी से इसकी RGB को अपने हिसाब से सॉफ्टवेयर की मदद से आप इसको चेंज कर सकते हो। लेकिन इसका प्राइस बहुत ज़्यादा है, 2149 रुपये है। तो अगर आप चाहते हो कि फुल साइज़ कीबोर्ड नहीं चाहिए, तो आप इसको भी बाई कर सकते हो। और इसके अंदर आपको रेस्ट पैड भी देखने को नहीं मिलती है, आप देख सकते हैं। लेकिन एक और कीबोर्ड है रेड गियर की तरफ से, शैडो ब्लेड, ये वाला आपको इसके अंदर रेस्ट पैड भी देखने को मिलती है।